इतिहास में हुए ये 2 प्लेन हादसे जिसके सुनने के बाद तुम कांप उठोगे। फ्लाइट 370 ये फ्लाइट 8 मार्च 2014 को उड़ान भरता है, जिसमें 239 पैसेंजर के साथ 10 क्रू मेंबर था। लेकिन ये उड़ान के 13 मिनट बाद ही रडार से गायब हो जाता है। उसके बाद ये इतने पैसेंजर लेके कहा गया क्या हुआ, ये आज तक भी एक मिस्ट्री बनी हुई है। दूसरा फ्लाइट 571 ये प्लेन 13 अक्टूबर 1972 को 39 खिलाड़ियों के साथ उड़ान भरता है और ये एंडीज की पहाड़ियों में क्रैश कर जाता है। इन लोगों को रेस्क्यू करने में 72 दिन लग जाते हैं। सिर्फ 16 लोग ही जिंदा पाए जाते हैं। जो लोग इंसानों की मांस खाने के लिए तैयार हो जाते हैं, जो लोग नहीं होते हैं वो लोग भूखे मर जाते हैं। वीडियो पसंद आया तो फॉलो सब्सक्राइब जरूर कर लेना।